हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज इस वीडियो पे आप देखेंगे फोनिक्स 6th क्लास। इस क्लास में मैं आपको फोनिक्स 1B बुक पढ़ के बताऊंगी। पढ़ने से पहले आपसे एक बहुत इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ। हमें थोड़े साउंड बहुत नियर लगते हैं, बहुत कंफ्यूज लगते हैं वो साउंड से ए और ई। इनिशियल डेज में हमें सभी एक ही जैसा लगते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने सिंगापुर आई थी, सभी चाइनीज़ के लोग मुझे एक सा ही दिख रहे, मुझे उनमें कुछ फ़र्क ही नहीं दिख रहा है। मुझे लग रहा है कि मैं अभी इस इंसान को वहाँ पे देखी थी, अब यहाँ पे है, तो इसमें भी वैसे ही है। लेकिन दोनों में फ़र्क है। जैसा आप माउथ ओपन करते हो और टंग बेंड करते हो, ये इन दोनों शब्दों में वेरिएट हो रहा है। ए को आप ऐसा ओपन करेंगे और ई को आप वाइडली ओपन करेंगे, तो वाइडली ओपन करके साउंड को बोलेंगे। डिफ्रेंशिएशन कम रहने की वजह से हम वेरिएशन को आइडेंटिफाई करने में थोड़ा मुश्किल हो रहा है हमें इनिशियल डेज में। जैसा आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। जिस तरह आप माउथ रखेंगे और टंग को प्लेस करेंगे, जहाँ से आप आवाज़ निकालेंगे, इससे एक लेटर दूसरे लेटर से वेरिएट होता है। यही है इन्फॉर्मेशन। अब हम चलते हैं, बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं। एड एड ट एड टेड ब एड बेड र एड रेड fa ed fed a n da n den ha n hen pa n pen te n ten ta n ten a t et ga et get la et let pa et pet fa et fat. Ted a t-shirt. Ted wears a red t-shirt. जहाँ भी आपको फोनिक्स अल्फ़ाबेट्स मिलेंगे उसको साउंड के साथ पढ़िए। A bed. Ted naps on the red bed. A pen. Ted wakes up. He writes 10 C's with the pen. A pet fish. It is Ted's pet fish. Her name is Fat. Fat has a red tail. Fat did not get her food at 10 o'clock. Fat is hungry. She doesn't get angry although she is hungry. Fat tries to get Ted to get her some food. Ted knows Fat is hungry. He gets Fat some food. Ed, led, fed, wed, pedal, en, men, send, when, seven, et, net, set, wet, yet. जिनके पास बुक्स नहीं है कोई बात नहीं, छोटे छोटे शब्द और सेंटेंसेस ही है, आप खुद DIY बुक क्रिएट कर सकते हो और अपने बच्चे को आराम से पढ़ सकते हो। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है प्लीज़ लाइक और कमेंट करना भूलना मत। आप नए हो तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू, बाय बाय। डोंट फॉरगेट, एज इज जस्ट नंबर। हैप्पी लर्निंग।